घर या कमरे में ताजगी बनाए रखना कई बार मुश्किल हो जाता है। सच कहूँ तो यह ऑटोमेटिक स्प्रे सैनिटाइजर और एयर फ्रेशनर डिवाइस उसी काम के लिए ठीक लगा। यह समय समय पर हल्का स्प्रे करता है जिससे कमरे में खुशबू बनी रहती है। इस्तेमाल करना भी ज्यादा जटिल नहीं लगा और इसे अलग अलग जगह पर रखा जा सकता है। साइज कॉम्पैक्ट है इसलिए ज्यादा जगह नहीं लेता। बहुत तेज खुशबू की उम्मीद नहीं करनी चाहिए, लेकिन सामान्य फ्रेशंस के लिए ठीक काम करता है। कुल मिलाकर यह रोजमर्रा के इस्तेमाल के लिए एक साधारण लेकिन उपयोगी डिवाइस लगा। ओब्लिवियन पर चल रहा है लिमिटेड टाइम ऑफर। प्रीपेड ऑर्डर करो और पाओ सीधा 99 रुपीज का इंस्टेंट डिस्काउंट। और हाँ, शिपिंग बिल्कुल फ्री। तो वेट किस बात का, अभी ऑर्डर करो सिर्फ ओब्लिवियन पर।